भैया जी आप तो ड्राइवर है, फिर भी इतना अकड़ में रहते हैं। अकड़ में क्यों ना रहे बे, छोटे मोटे गाड़ी का थोड़ा ड्राइवर है, ट्रक चलाते हैं। या मर्सिडीज वाले को हॉर्न मारने के बाद हम साइड ना दे? भाई हमसे साइड लेना है तो डी पर मारना पड़ेगा, वो भी प्यार से। आई बात समझ में? दिल लेके यार दिल दिया जाता है, दिल लेके यार दिल दिया जाता है। ऐसे ही यार प्यार किया जाता है।